हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। ये मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर परचेज किया है बोट बेस प्लस हेडफोन्स। देखिए इसमें क्या आएगा। इसमें मुझे नहीं लगता कुछ खास नहीं, लेकिन मैंने बहुत चीप ऑर्डर प्लेस किया था। लेट्स टेक दिस। ये है बोट बेस प्लस हेडफोन्स। देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह इसमें आया है। ठीक है, ये ब्रांडेड है बोट बेस प्लस के। ठीक है, तो मुझे लग रहा था कि इस तरह से आएगा। और ये कुछ पेपर वर्क है जिसमें कुछ लिखा हुआ है इसके बारे में। जो ऑर्डर क्वान्टिटी 338 रुपीज़, 39 डिलीवरी चार्ज 40 रुपीज़, कुछ इस तरह से। और ये बाकी ये पन्नी है जिसको सेव करेगी। और दोस्तों, ये हमारा मेन कंटेंट है बोट बेस प्लस हेडफोन। इसी को ओपन करते हैं। ये यहाँ से ओपन होगा। चेक करते हैं कैसे है कंटेंट इसके अंदर। तो इस तरह से हमारे पास आया है बोट बेस प्लस हेडफोन्स। देखिए वैसे के अंदर खास बात इसके अंदर ये होती है कि इसके अंदर 4 आपके बड्स मिलते हैं, या कि अगर आपका 2 खो भी जाए तो आप 2 इसको अपने रीयूज़ कर सकते हो। ठीक है, ये एक अच्छी बात होती है बोट की। और काफ़ी सैमसंग वाले भी देते हैं, लेकिन बोट की काफ़ी अच्छी कंपनी है। ठीक है, ये बेस प्लस हेडफोन है। इसका कुछ छोटा मोटा पेपर वर्क है, कैसे कैसे इसको यूज़ करते हैं। ये पैसिव नॉइस कैंसिलेशन है, दोस्तों। और ये इसमें लिखा है एनोर हैंग पोल्स। इसमें प्ले हो, यानी कि ये एक बटन सारा काम कर रहा है इसके अंदर। इसको निकालते हैं। तो इसी तरह से कुछ